हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मेडिसिन जोन। आज हम जानते हैं पल्मोक्लियर सिरप के बारे में। यह सिरप किस काम आती है और कब उपयोग की जाती है। दोस्तों, पल्मोक्लियर सिरप खांसी के लिए होती है। इस सिरप का उपयोग बच्चों के लिए होता है खांसी होने की समस्या में। पल्मोक्लियर सिरप नया कफ का ड्रग है। पल्मोक्लियर सिरप का उपयोग आपको 4 साल से बड़े बच्चों में ही आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। 4 साल से छोटे बच्चों में पल्मोक्लियर सिरप का यूज़ नहीं कर सकते। इसका डोज होता है 4 साल के से बड़े बच्चों में 5 ml 3 टाइम, सुबह दोपहर शाम। ध्यान रखें, दवाई पिलाने के बाद आपको बच्चे को 10 से 15 मिनट तक पानी नहीं पिलाना है, ताकि दवाई गले में लगे और इन्फेक्शन को कम करें। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। बहुत ही अच्छी सिरप है। डॉक्टर भी बहुत ज़्यादा सजेस्ट करते हैं खांसी कफ की समस्या में। 150 रुपए की आपको मिलती है। दवाइयों की ऐसी ही और जानकारी के लिए वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपको दवाइयों की ऐसी ही और जानकारियाँ मिलती रहेंगी। धन्यवाद।